हूँ, मुझे डोर खोल दीजिए। श्रेया दरवाजा खोलती है और पिज्जा गर्ल को अंदर आने देती है। श्रेया उस लड़की को वॉशरूम का रास्ता बताती है और किचन में अपनी मम्मी से फ़ोन पर बात करते करते अपने लिए खाना बनाने लगती है। थोड़ी ही देर बाद श्रेया को एकदम से याद आता है कि उस लड़की को तो वॉशरूम से आने में बहुत टाइम लग गया है और वो उसे देखने के लिए किचन से बाहर जाने लगती है। मम्मी आप वेट करो, आप होल्ड पे रहो, मैं आती हूँ। श्रेया किचन से बाहर जाती है कि तभी पिज्जा गर्ल पीछे से उसे धक्का मार देती है। श्रेया डरी सहमी पीछे पीछे जाने लगती है और कि तभी पिज्जा गर्ल उसे नाइफ से गले पर मारती है और श्रेया बहुत जोर से चिल्लाती है कि तभी उसकी मम्मी की आवाज़ आती है। श्रेया की मम्मी पुलिस को कॉल करती है। हेलो पुलिस! और एम्बुलेंस को भी कॉल करती है और अपनी बेटी के घर का पता बताती है कि तभी पुलिस के सायरन की और एम्बुलेंस के सायरन की आवाज़ आती है। पुलिस आती है। पुलिस श्रेया की डेड बॉडी के पास जाती है और उन्हें श्रेया की डेड बॉडी के पास एक नोट मिलता है। ये कैसे नोट है? पुलिस उस नोट को खोलती है। ये तो खून से बना है। जिसमें लिखा होता है You are also gonna die।